बच्चा चाहे ब्रेस्ट फीड कर रहा हो या फार्मूला मिल्क पी रहा हो, हमें बच्चे को डकार जरूर दिलानी चाहिए। क्योंकि बच्चा जब सक कर रहा होता है तो उसके साथ में जो है हवा भी पेट के अंदर चली जाती है, जिससे बच्चे का डाइजेशन खराब हो जाता है, बच्चा बाहर को दूध फेंकता है और उसके पेट में कोलिक पेन भी हो सकता है। तो हमें बच्चे को डकार दिलानी चाहिए और दूध पिलाने के बाद बच्चे को हमें कंधे पे लेके ऐसे ऐसे थपकी जरूर देनी चाहिए, जिससे बच्चे को डकार आ जाएगी और उसे कोई भी समस्या नहीं होगी।